आपको क्या करना है, क्रोम खोलना है। क्रोम में जाके FDRM डालना है। फिर ये फर्स्ट वाला जो खुल रहा है, इस सेकंड वाला, इसको खोल लीजिए। खोलने के बाद आपको क्या करना है, सर्च में जाना है, अपना नाम लिख देना है। नाम जो भी हो आपका, जैसे मेरा नाम है नरेंद्र। सर्च करता हूँ मैं, ये आ गया नरेंद्र। रिसीव द फोन नरेंद्र। हेलो मिस्टर नरेंद्र जी, कृपया फ़ोन तो उठाओ। हेलो मिस्टर नरेंद्र जी, कृपया फ़ोन तो। नरेंद्र प्लीज़ रिसीव द फ़ोन। मेरे को ये अच्छा लग रहा है, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, नीचे जाना है और सीधे ये लिख देना है, क्लिक हियर टू डाउनलोड पेज। डाउनलोड पेज पे जाके आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ डाउनलोड पे क्लिक कर देना बस। और ये डाउनलोड पे करने के बाद ये डाउनलोड हो रहा है। होने के बाद आप इसे खोल सकते हो, ओपन करके देखिए, आपको ये रिंगटोन सुनाई देगी। प्लीज रिसीव द फोन। देखिए आपको खुद देखिए ये साउंड। नरेंद्र यादव प्लीज रिसीव द फोन। दोबारा नरेंद्र सुनाते हैं यादव आपको। प्लीज रिसीव द फोन। नरेंद्र यादव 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 प्लीज इसी की मदद से आप अपने नाम के रिंगटोन भी निकाल सकते हैं, बेस्ट से बेस्ट निकाल सकते हैं इसी की मदद से। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।